नमस्ते सर। आप कहाँ से हैं? गुजरात से। गुजरात से। जी, अभी क्या तकलीफ हो रही है आपको? मेरे को थोड़ा फील हो रहा है, बाबू को लाइक है 50 इयर्स से पेन। 30 years से। ठीक है सर, पूरा स्पेन है आपका, थोड़ा ठीक है, पूरा स्पाइन बेंड हो गया है, तो इस वजह से ये बहुत तकलीफ हो रही है। देखिए कैसे है, ये ऊपर आ गया है जो पोजीशन, और ये फिर पोजीशन जो है सामने की तरफ पुश कर लिया है। ओके, तो इस वजह से आपको तकलीफ होती है। जितना सारा पूरा बेंड हो गया है। मेरे तरफ घूम के। जी, छोड़ो। छोड़ो, ढीला छोड़ो। हाँ, ये 30 years से था ना, अभी कैसे लगे? सोचो सर, इतना स्ट्रेट हुआ है, और ये पुश लो इनको, कितना स्ट्रेट हो गया है। थोड़ा कम हो गया है मुझे। कर लीजिए। पहले कॉफी बेंड था आपका, वो बीच में वो थोड़ा ये आया है, स्ट्रेट हुआ है।